इसी बार करानी है मैं, कि चली ही नहीं जाता। हमारा काम क्या जाने का, मेरी तो चलती नहीं, खड़ी खड़ी रहती है। बैटरी मेरी तो बैटरी डाउन हो गई, बैटरी को सुविधा धक्का मारना पड़ेगा। मेरी तो बिना चलाए हो रही है खराब ये। मेरे साथ तो आवाज़ से दिक्कत कुछ नहीं है, चला है सही। मेरे मजा नहीं आता फिर आवाज़ पे आती तो ज़्यादा नहीं, मैं थोड़ा ये टूटती भी है प्लेट। टूटती तो नहीं है यार, ये टूटेगी नहीं, ये ख़त्म हो जाएगा लेदर और ये प्लेट को घिसने लग जाएगा लोहा, ये प्लेट तेरी ख़राब हो जाएगी फिर ये प्लेट दूसरी डालनी फिर होगी। प्लेट ही नहीं डालनी पड़ेगी 1000 और उससे पहले क्या डालनी पड़ती है, कौन सा डालना पड़ता है? उससे पहले यहाँ पे पैड डालने पड़ते हैं, जो ये जो मैंने तो को दिखाया ना वो। अरे जो हिल रहा है इसके अंदर। हाँ ये ढीला तो हो रहा है, प्ले घिस गया है वो, पहले टाइट था, बड़ा होता तो टाइट होता, घिस घिस के ख़त्म हो गया। 2 लगते हैं पैड, एक इधर एक उधर, ऐसे ऐसे पकड़ता है। हाँ लगे तो इसी की लगेगी या दूसरी की भी लग इसी जाएगी? की लगेगी, यामा R15 की या फिर यामा FZ की, ये लगेंगे। उसके बाद आप वो चेले से चेले के पास तो मुश्किल ही रहेगी। मैं सोच रहा था सर्विस में जाके हाँ वहाँ पूरा चीज़ चेंज भी करा। अरे नहीं है तेरे पास? काम है, देखो तो सही पहले यामा FZ के नाम से मैं खरीद के लाऊंगा, तब लाना तू गाड़ी, मैं जब अपने सामान में जाऊँ तेल ले जाऊँगा। ये है तो सही से रेट। ये सब उसके हैं, होंडा के हैं, पल्सर होंडा। ये पीछे गुलाब तो आवाज़ कर रहा है, ये भी सही हो जाएगी सारे। कौन सा? चलो अभी देखता हूँ। ऐसी ऐसी जगह है ना। अब तेरा क्या करना, विचार क्या है करने का? मेरा हाँ नहीं, मेरा अच्छा था, मैं कुछ और इसमें खाली लूंगा पक्का, अभी नहीं ले रहा हूँ। मैंने बंद कर दिया। अब तो है ही। अभी भी है, हाँ अब डालता तो हूँ वीडियो डेली, तू देख। तो देखा तो एक और 3 वाली भी देखनी है। अबे तेरी गाड़ी का भी डालूंगा। ये सब है प्लास्टिक। कार का काम कार का काम कहीं मिल जाए तो मैं कार का भी काम सीख जाऊंगा। कार का से ज़्यादा आता है तेरे को? कार का और भी बाइक से आसान होता है। कार में गियर बॉक्स अलग होता है, वो इंजन अलग होता है, इसमें बाइक में क्या होता है, सब चीज़ उसी में होता है, इंजन भी उसमें, गियर बॉक्स उसमें ही। कंपनी से तो टेप लगा रहता है, लेकिन वो इसके अंदर मेरे को लग रहा है कहीं नट खुला है यार, कोई ढीला हुआ है कोई नट, मुझे ऐसा लग रहा है। इस तरफ का है ना? देख लेते हैं क्या करना है। मैंने पढ़ा था उस बारे में बहुत। खुलने का कोई ऑप्शन नहीं भाई इसमें। अरे ऑप्शन है, इनमें टाइम लगता है बहुत। इसका सीट लॉक कहाँ है? सीट लॉक ये है, हाँ नीचे। मैं तो सोचा कुछ और है। सीट लॉक है। सेफ्टी तो पूरी बना रखी है गाड़ी की, है बना रखी है। अरे बहुत प्यारा लुक बनाया है ये वाला। मैं अगर वैसे ओपन गाड़ी मेरे को पसंद नहीं है, लेकिन ये गाड़ी मुझे ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसका लुक इतना प्यारा दिया ना पूरा वाला। इस वाले बाइक एक KTM भी अच्छी आई थी ऐसे वाली पहले, ड्यूक जो आई थी। ड्यूक तो मेरे को सबसे अच्छी लगती है। हाँ ड्यूक की तरह तो है ड्यूक, तो बना लूँ। इतने व्यू आने के इसमें कुछ नहीं आ रहा, बनाऊँगा अब आएंगे। धीरे धीरे। इसी पर रहो यार।
इनका क्या है उपाय है? इनका क्या उपाय होता है? फिर हटाने ही पड़ते हैं और क्या। कस देंगे। नहीं कसेंगे ना, वो लगे ही ऐसे हैं बटनों से। चल बाकी सब टाइट ही है, चैन ढीली है, चैन टाइट कर देता हूँ मैं। तू सही कह रहा है, हल्दी मैं खोलूंगा ये तो बार नंबर, लेकिन हाँ है तो बार नंबर भी ठीक है, पहचान भी नहीं है। 12 नंबर खाए भी झगड़ा था। अरे यार दुकान तभी तो खुले जब सामान हो पूरा, पहले सामान तेरे को तो पहले हवा भरने की सामान। ये गिरा है तेरा रबड़, यहाँ पे ऐसा रबड़ होता है देखिए। ये सब यूट्यूब के वीडियो बनाने में समय ये भर रखा पूरा 50 GB का वीडियो बनाया परसों। रबड़ देख तो नहीं, रबड़ दिखा मेरे को चट्टा रबड़, रबड़ थे यार गजब थे रबड़। हाँ है भी तेरे पास सामान ये देख यार, देख खेलने वाला बना है ना, बड़ा पक्का। हाँ तो यार हमने जो खोल कर देखा तो उसका ये रबड़ गिरा हुआ था। जैसा कि यहाँ पे रबड़ आता है वैसा ही यहाँ पे भी रबड़ आता है, ग्रोमेट इसको बोलते हैं। और ये बहुत मुश्किल से मिलते हैं रेयर, और जो आफ्टर मार्केट जो खरीद के मिलते हैं वो थोड़ा हल्की कंपनी के होते हैं। अगर कोई आपकी पहचान का यामा एजेंसी में है तो आप वहीं से मतलब ऐसे करके मंगवा सकते हो जेन्युइन सामान। तो इसमें छेद करना पड़ेगा और इसको लगाना पड़ेगा। गए हैं उसकी चिकना कौन चिपका है? वो भी नहीं चिपका, वो उसमें वैसा सिस्टम नहीं है। तो दुकान तो बनाई थी उनने ऊपर, अगर वो समझे नहीं कि बैंक बिना सब व्यवस्था बिना एक्सपीरियंस की दुकान कहाँ चलती है। तो अगर टैक्स गिराएंगे लोग, खाली गली आएंगे बैंक खराब काम करता है ये वो, मिस्त्री के बदले कौन देगा? और भी अभी इतना सामान भी नहीं है पूरा। चक्कर में वीडियो गया एक तो भयंकर। अरे मैंने हफ्ते के एक ही बनाओ ना, उसके बाद ओके मामला पहले देख क्या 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 चीज़